शुद्ध जी घी, शुद्धता का नाम। क्या आप जानते हैं कि पीले रंग का मतलब हमेशा शुद्ध घी नहीं होता? अक्सर बाजार में सस्ता घी 600 से 700 रुपए प्रति लीटर बिकता है, जिसका रंग गहरा पीला होता है और खुशबू भी बहुत प्यारी आती है। लेकिन असली देसी घी बारिश के मौसम में ज्यादा पीला और नॉर्मली थोड़ा कम पीला होता है, हमेशा गहरा पीला नहीं होता और उसमें घी की ही खुशबू होती है। इसीलिए हम लेकर आए हैं शुद्ध जी घी, जो भारतीय गायों के दूध से पारंपरिक बिलौना विधि से तैयार किया जाता है। ये सीधा गाँव के फार्म से कांच के जार में आपके घर तक आता है। शुद्ध जी घी 100% शुद्ध और ताजे घी की गारंटी देता है। तो अब शुद्ध जी घी को अपनाइए, क्योंकि शुद्ध घी मतलब शुद्ध जी घी। जल्दी कीजिए, आज ही घर लाए शुद्ध जी घी। ऑर्डर नाउ 9828129848 and visit our website www.sudhji.com. Also available on Amazon.